नेवासा येथील अल अमीन उर्दू हायस्कूलच्या वतीने हरघर तिरंगा उपक्रमाच्या अंतर्गत ध्वजारोहण करून तिरंग्यास सलामी देण्यात आली यावेळी स्वातंत्र्य दिनाच्या पार्श्वभूमीवर नेवासा शहरात काढण्यात आलेल्या विद्यार्थ्यांच्या प्रभात फेरीचं ठिकठिकाणी थीक उस्फूर्त स्वागत करण्यात आलं अल अमीन उर्दू हायस्कूलचे संस्थापक अध्यक्ष व माजी जिल्हा परिषद सदस्य मोहम्मदभाई अत्तार सचिव मौलाना एफतेहादीन अलीम बाग अलीम साहेब उपाध्यक्ष आजम खान पठानसह सचिव फारुख अतार विश्वस्त फारु भाई कुरेशी सलीम शेख यांनी रॅली प्रसंगी शुभेच्छा दिल्या शाळेतील विद्यार्थिनींनी कौमी देशभक्तीपर गीते सादर केली आहे सदर रॅलीचे नेतृत्व अल अमीन उर्दू शाळेचे मुख्याध्यापक अनसर पठाण सर यांनी केले तर रॅलीत आठवी नवी दहावी विद्यार्थी विद्यार्थिनी शिक्षक जुनीत सर निहाल सर शिक्षिका आरिफ पठाण रुबिणा शेख यांच्यासह शिक्षकोत्तर कर्मचारी सहभागी झालेले होते हायस्कूल प्रांगणात रॅलीचा समारोप यावेळी करण्यात आलेला आहे अल आमिन उर्दू शाळेचे संस्थापक अध्यक्ष मोहम्मदभाई आतार म्हणाले की सलग पाच वर्षापासून आमच्या हायस्कूलनं शंभर टक्के निकालाची परंपरा कायम ठेवली आहे आज काढण्यात आलेल्या रॅलीमुळे राष्ट्रीय ऐक्याचं दर्शन घडले हीच एकता व अखंडता देशाला सशक्त व मजबूत करेल असं सा सांगून त्यांनी विद्यार्थ्यांचं कौतुक समारोप प्रसंगी बोलताना केलं प्रतिनिधी सुधीर चव्हाण निवासा वाले को रहमतुल्लाह भर मोहम्मद हाजी कासम आतार माजी जिला पर सदस्य आलामिन इंजीक्यूशन आयन मेरे पर सोशाची न्यायवासा संस्थापक चेयरमैन न्याय बोल रहा हूँ कि भाई मेरे आलामिन स्कूल के अंदर के तीन दिनों से हर घर तिरंगा मना जा रहा है और इस मौके पर और इस मौके मो, पर सभी बच्चों ने अपने घरों पर तिरंगा लगाने, लगाने के कहा गया है और इस मौके पर पूरे शहर के अंदर बड़ी धूमधाम से रैली निकाली गई है और इस मौके पर बच्चों को रूप बांटे गए हैं मेरे अलामी उर्दू स्कूल की शुरुआत 2000 में हुई और इस स्कूल बहुत छोटी सी इमारत में थे आज माशाल्लाह बहुत बड़ा ग्राउंड है बच्चों को खेलने के लिए और इसको के अंदर अच्छे से अच्छे बेंच है और ऊपर फैन भी है और डिचर बोर्ड भी है और पीने के लिए फिल्टर पानी है इससे सुविधा आज तक है और इस सुविधा के लिए दसवीं का निकाल मेरा आज तक के बाईस बाईस बैचेस, बैचेस गए और इनमें से ग्यारह बैचेस ग्यारह ग्यारह टाइम सौ टिकाल लगा है और इस 2020 से आज तक के पांच निकाह लगे ऐसी परंपरा कायम रहने के लिए मैंने पूरे स्टाफ को कहा है कि इस परंपरा को कभी खंडित आने दो हमेशा सौ टक्के निकाल लगाया करो और मैं तो बहुत छोटा आदमी हूँ और मुझे इस काम के लिए सब सब सब, सभी समाज ने मदद की है जैसे कि कैलासवासी कैलासवासी महाराजवासी स्वराज गुंदेचा आदरणीय यशवंतराव गडाख पाटील और मंत्री महोदय शंकरराव गडाख पाटील नरेंद्र आदरणीय स्थान नरेंद्र भोले पाटील और चंद्रशेखर भोले पाटील और प्रशांत गड पाटील इन सभी का मी तयारी से शुक्रिया अदा करता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र